actor Naseeruddin Shah has sparked a controversy of sorts as he says he uses his awards as door handles at washrooms. In fact, Naseeruddin Shah saying that he does not find any value in these trophies. He says that it's not fair really to pick one actor out of the many, and therefore he doesn't give any credit or merit to the awards being given. One actor being picked out of so many talented stars is unfair to crown him or her as the best of the lot. In a recent interview, the actor opened up about futility of competitive awards. In fact, he even claimed that he uses Filmfare Awards as a door handle in washrooms of his farmhouse. Let's have a listen. मैंने आपके बारे में बहुत सारे लेजेंड सुने हैं। एक ये है कि आपका कोई मुंबई के पास फार्म हाउस है जिसके दरवाजों पे आपने अपनी ट्रॉफियां मढ़वा रखी हैं हत्थे के तौर पे। ये सच है या गलत? ये सच है। क्योंकि इन ट्रॉफियों की कोई कीमत नहीं है मेरे लिए ना। पहली वाली जब मिली थी तो मैं बड़ा खुश हुआ था, फिर उसके बाद धड़ाधड़ मुझे अवार्ड पे अवार्ड मिलते गए जब मेरा करियर शुरू हुआ था। लेकिन मुझे उस दौरान पता चला कि ये अवार्ड जो हैं ये लॉबिंग का नतीजा है। ये नेसेसरीली आपके मेरिट की वजह से नहीं मिल रहे हैं। तो मैंने उनको कहीं रख दिया। फिर मुझे पद्मश्री पद्म भूषण वगैरह दिया गया तो मुझे अपने वालिद की बहुत याद आई जो गुजर चुके थे और जो हमेशा इस फिक्र में रहते थे कि तुम ये निकम्मों का काम करते हो, भांड बनोगे, ये बनोगे, वो बनोगे। और मैं राष्ट्रपति भवन में कहा तो मैंने बाबा से मैंने कहा आप देख रहे हो कि नहीं? तो वो देख रहे थे और वो बड़े खुश हो रहे थे। तो उस बात की मुझे खुशी है। लेकिन जो कॉम्पिटिटिव अवार्ड्स जो होते हैं मुझे इनसे सख्त नफरत है, क्योंकि किसी भी एक्टर जिसने अपनी जान लगा के काम किया है वो भी सबसे अच्छा एक्टर है ना साल भर का। आप टोकरी में से एक बंदे को निकाल के बोलोगे ये सबसे अच्छा है तो ये कहां से जायज हुई बात? मुझे बिल्कुल कोई उनमें आई एम नो प्राइड एट ऑल इन दोज अवार्ड्स। और मैं इनफैक्ट जो आखिरी दो मिल रहे थे मैं उनको लेने भी नहीं गया था। और मैंने जब फार्म हाउस बनाया तो मैंने सोचा कि इनको यहां लगा देते हैं कि जो भी बाथरूम जाएगा उसको दो मिलेंगे। दोनों हाथ से दरवाजा खोलना पड़ता है। 2 फिल्म फेयर अवार्ड।